उम्मीद है आपको मेरी कल की रेसिपी पसंद आई होगी और कुछ ने तो कोशिश भी की होगी कि उसको बनाएं। मैं आज आपको एक ऐसी रेसिपी बताना चाहती हूँ क्योंकि माहौल ऐसा है, कहीं लॉकडाउन है, कहीं कर्फ्यू लग गया है, तो मोस्टली सबके पेरेंट्स बच्चे सब घर पर हैं और वो चाहते हैं कि फैमिली की तरह सब हम खाना खाएं। तो जब इकट्ठा खाना खाते हैं तो मोस्टली कुछ रोटियां बच जाती हैं और ज़्यादातर लोग वो रात की या सुबह की रात को या रात की सुबह नहीं खाना चाहते। तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, बहुत साल पहले मैंने ऐसा कोशिश की थी, तो वही रेसिपी मैं आज आपको बताना चाहती हूँ, रोटी के कटलेट। आइए आज आपको बताना चाहूँगी कि हमें उस रेसिपी के लिए क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। सबसे पहले तो हमें चाहिए बेसन, उसके बाद घर की बची हुई रोटियां और उसमें डालने के लिए कुछ मसाले। मसालों में नमक स्वाद अनुसार, अमचूर पाउडर, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, अजवाइन, गरम मसाला और बाद में हरा धनिया। आइए इस रेसिपी को बनाएं और आप देखिए। पहले हम सबसे पहले बेसन घोलेंगे। बेसन घोलने से पहले हम सारे मसाले इसमें ऐड कर देते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। अब पानी डाल के इसको मैश करेंगे। देखिए मैंने बेसन घोला है और आपको दिखाना चाहती हूँ कि बेसन कैसा होना चाहिए। आप हाथ से करें तो कुछ सेकंड रुक के वो गिरे तो आप समझ लेना कि बेसन का घोल जो है वो परफेक्ट है। देखिए बेसन गया है घुल। अब हम रोटियों को लेंगे। ये हमने रोटियां ली हैं, मेरे पास 6 से 7 रोटियां हैं। ये कम से कम 4 लोग शेयर कर सकते हैं कटलेट। सबसे पहले हम रोटियों को हाफ हाफ कर लेते हैं। ये हमने रोटियां सारी, जो मेरे पास 7 रोटियां थी, मैंने इनको हाफ कर लिया। अब बारी बारी से हम इन पर एक रोटी ऐसे रखेंगे और इस पर बेसन का लेप लगाएंगे। और फिर दूसरी रोटी इसके ऊपर रखेंगे और ऐसे ही इस पे बेसन का लेप लगाएंगे। ऐसे ही हम जो हमने रोटी आधी आधी की है, हर एक रोटी के ऊपर रोटी बेसन लगाते जाएंगे और सेकंड रोटी उसके ऊपर। ऐसे बारी बारी से हमें सारी रोटियों को बेसन से मिक्स कर देना। जैसे जैसे मैं बेसन लगा रही हूँ ऐसे ही मैंने गैस पर पानी गर्म करना रख दिया है, क्योंकि हम इसको स्टीम करेंगे। मैंने 7 रोटियां ली थी क्योंकि मेरे पास 7 रोटियां थी। ज़रूरी नहीं है कि आप भी 7 रोटियां लें, आपके पास 3, 4, 5 जितनी भी हैं आप उसको इसी हिसाब से बना सकते हैं। लास्ट रोटी को भी मैंने बेसन लगा दिया है। अब बाकी बचा हुआ बेसन जो है हम इन रोटियों के चारों तरफ कोट कर देंगे, जहां हमें सिर्फ बेसन ही दिखे, रोटी नहीं दिखे। अब आप एक साफ रुमाल ले लीजिए और उसके ऊपर ये जो बेसन से कोट की हुई रोटियां ये हम सारी रख देंगे और जो नीचे वाला हिस्सा था उसमें भी हम बेसन लगा देंगे। देखिए मैंने सारी रोटियों में बेसन कोट कर दिया है। अब इनको हम उबलते हुए पानी में डाल के कुछ देर के लिए 10 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। आप ऐसे कोई भी, अगर आपके पास रुमाल नहीं है तो आप किचन नैपकिन या कोई भी साफ कपड़ा लेकर उसको
स्टीम कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, मैंने वो रोटियां जो हैं बेसन से कोट वाली वो एक साफ रुमाल में डाली हैं। पानी मेरा उबल गया। अब मैं इसको पानी में डाल के 7 से 8 मिनट स्टीम करूँगी। इसको ढकेंगे नहीं, क्योंकि नहीं तो हमें पता नहीं चलेगा। जैसे ही ये ऊपर आ जाएगा तो हम समझ जाएंगे कि स्टीम हो गया। देखिए अब ये स्टीम हो गया है। अब इसको हम पानी से बाहर निकाल रहे हैं। देखिए अब ये स्टीम हो गया है। अब इसको हम पानी से बाहर निकाल रहे हैं। हाँ जी, देखिए अब जो हमने स्टीम की थी रोटियां बेसन वाली वो ठंडी हो गई हैं। अब इनको काटेंगे। देखिए अच्छा सा स्टीम हो गया है। इसको चेक करने के लिए हम किसी चीज़ से, टूथपिक से या चाकू से इसको लगा के देखेंगे। अगर चाकू अंदर जाके बाहर बिल्कुल बिना बेसन के आ गया, इसका मतलब ये स्टीम हो गया। चाकू डाल के हम देख रहे हैं, चाकू बिना बेसन के एकदम से साफ निकल आया है। इसका मतलब है कि ये बहुत अच्छा सा स्टीम हो गया। अभी इसको हम कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। रूम टेम्परेचर पर जब ये आ जाएगा तो फिर हम इसको काटेंगे। हाँ जी, देखिए अब जो हमने स्टीम की थी रोटियां बेसन वाली वो ठंडी हो गई हैं। अब इनको काटेंगे। और इसी के साथ हमने दूसरी गैस पर ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिए। हमें ऐसे इसको छोटे छोटे पीसों में काटना है। आप चाहें तो इनको छोटे पीसों में भी काट सकते हैं। देखिए ऐसे मैंने इसको 1/2 इंच की स्लाइस में काट लिया है। आप चाहें तो इसको बीच में से आधा कट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको ऐसे ही, मेरा तेल गरम हो गया। अब मैं इसको फ्राई करूंगी। आपको इसको साथ साथ हिलाते रहना है और गैस को मिडल में रखना है, ना बिल्कुल स्लो पर और ना बिल्कुल हाई पर। देखिए लाल होने शुरू हो गए हैं और जो लाल हो रहे हैं उनको मैं एक प्लेट में किचन नैपकिन के ऊपर रख रही हूँ, ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो ये सोख लेंगे। देखिए कितने अच्छे से लाल हो गए हैं। अब इनको हम हरी चटनी के साथ पेश करते हैं। आप पूरी फैमिली के साथ इसको शाम की चाय के साथ खाएं और एंजॉय करें। आप घर में बना के देखें और फिर मुझे भी बताएं कि कैसे बने। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड्स। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स मुझको हौसला देते हैं और आगे भी आप क्या क्या देखना चाहते हैं बिल्कुल यूनिक सा, जो आपको नॉर्मली चैनल्स पर नहीं दिखाया जाता। मैं कोशिश करूँगी कि आपकी उम्मीदों पर खरा उतरूँ।